हेलो फ्रेंड, नमस्कार। स्वागत है आपका आज हमारे इस चैनल में। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं मोन्टा सेल टैबलेट, जिसमें मोन्टोल्यूपास लीवोसिट्राजिन पाया जाता है। बात करें इसके इस्तेमाल की, तो इसका इस्तेमाल नज़ला, जुकाम, खांसी, सांस लेने में समस्या होना, नाक का बंद हो जाना, नाक से पानी का बहना एवं आंखों से पानी का आना जैसी समस्या, एलर्जी हो जाना, इन समस्याओं में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको इस प्रकार की कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। थैंक यू।